धन गुरु नानक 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 प्रसाद जप आद सच जुगाद सच है भी सच नानक होसी भी सच एको ओंकार सतनाम करता निरभउ निर्वैर अकाल मूरत जुनि सैभं गुर प्रसाद जप आद सच जुगाद सच है भी सच नानक होसी भी सच एको ओंकार सतनाम करता पुरख निरभउ निर्वैर अकाल मूरत जुनि सैभं गुर प्रसाद जप आद सच जुगाद सच सच नानक होसी भी सच सगल सृष्टि को राजा दुखिया हर को नाम जप तो होए सुखिया असी सुखी किमें हो सकते ते दुखी क्यों जे कहो जिंदे कोल अपना घर है वह सुखी है उन्होंने पूछ लो जिंदे कोल अपना घर है गड्डियां कोठियां माया सब कुछ है उन्होंने पूछो भी तुसी सुखी हो गुरु नानक देव जी कहते नहीं कोई कहेगा मैं सुखी हाँ तुसी राजे नू पूछ लो जा जेड़ा राजा है हिंदुस्तान का प्रधानमंत्री वह भी परेशान होएगा वह भी सुखी नहीं होएगा मुख्यमंत्री नू पूछ लो कि तू सारे पंजाब नू जित लिया ते मुख्यमंत्री बन गया है तू सुखी है परेशान दूसरी शादी कराई परेशान पहली शादी वाले पता नहीं की बोल दे परेशानी जब राती नींद नहीं आनी जिन्होंने शराब की टेक लेनी है सुख किवें मिलेगा सुखी कौन होएगा आनंद किन्नू होएगा भई जेड़ा रोज सवेरे उठ के रब का नाम लेगा शाम नू रब का नाम लेगा जिंदे घर विच गुरु ग्रंथ साहिब जी का भी कमरा होएगा अपना भी घर होएगा मकान कमरे सब कुछ ते नाल साडे गुरु जी भी साडे नाल होंगे कोई दुख मुख होएगा तो असीं उन्हां नूं कहांगे कोई सुख चाहिए तो गुरु कोलों मंगांगे बाबा जी दी किसी ने सेवा की हजूर बहुत सेवा की वो पंजाब होटल वाले से महापुरख प्रसन्न हो गए उन्होंने गुरु नानक साहब का फोटो दिता भी इनू घर विच आसन ला लो आसन ला के
ਇਹਦੇ ਪ੍ਰਸ਼ਾਦਾ ਵੀ ਛਕਾਇਆ ਕਰੋ, ਦੁੱਧ ਵੀ ਪਿਆਇਆ ਕਰੋ। ਤੇ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਸਾਹਿਬ ਸਮਝਿਓ, ਗੁਰਬਾਣੀ ਦੀਆਂ ਪੋਥੀਆਂ ਵੀ ਰੱਖਿਓ ਆਸਣ ਦੇ ਉੱਤੇ, ਨਿਤਨੇਮ ਵੀ ਕਰਿਓ। ਤੇ ਇਹ ਨੇ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਦੇਵ ਜੀ, ਤੁਸੀਂ ਜੋ ਮੰਗੋਗੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਉਹੀ ਦੇ, ਉਹੀ ਮਿਲੇਗਾ ਜੋ ਮੰਗੇ ਠਾਕਰ ਆਪਣੇ ਉੱਤੇ, ਸੋਈ ਸੋਈ ਦੇਵੇ। ਠਾਕਰ ਦੀ ਸੇਵਾ ਕਰੀ, ਦੁੱਧ ਪਿਆਵਣ ਕਹਿ ਸਮਝਾਇਆ। ਠਾਕਰ ਇੱਕ ਵਲੇਟ ਕਰ ਦੇ ਧੰਨੇ ਨੂੰ ਗੈਲ ਛਡਾਵੇ, ਪੜਿਓ ਵਿਆਹ ਲੈ ਤੂੰ ਠਾਕਰ ਲੈ ਜਾ। ਧੰਨਾ ਜ਼ਿਮੀਦਾਰ ਸੀ, ਜੱਟ ਸੀ, ਉਹਦਾ ਖੂਹ ਚੱਲਦਾ ਸੀ ਆਪਣੀ ਮੋਰ ਨੇ। ਅੱਜ ਕੱਲ੍ਹ ਉਦੋਂ ਖੂਹ ਬੜਾ ਮਹਿਣਾ ਰੱਖਦਾ ਸੀ, ਕਿਸੇ ਸਰਦਾਰ ਦਾ ਹੀ ਖੂਹ ਹੁੰਦਾ ਸੀ। ਇਹ ਗੁਰੂਆਂ ਵੇਲੇ ਦੀ ਗੱਲ ਹੈ। ਬਾਮਨ ਪੂਜ ਦੇਵਤੇ ਤੰਨਾ ਗਉ ਚਰਾਵਣ ਆਵੇ। ਬਾਮਣ ਉੱਥੇ ਦੇਵਤਿਆਂ ਦੀ ਪੂਜਾ ਕਰਦੇ ਨੇ, ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਛੋਟੇ ਛੋਟੇ ਮੰਦਿਰ ਬਣਾਏ। ਤੰਨਾ ਗਾਵਾਂ ਚਾਰਦਾ ਵੀ ਰੋਜ਼ ਠਾਕਰਾਂ ਨੂੰ ਪੂਜਦੇ ਆ, ਮੰਨਦੇ ਆ, ਬੜੀ ਸੇਵਾ ਕਰਦੇ ਆ। ਤੰਨੇ ਡਿਠਾ ਚਲਤ ਇਹੋ ਪੁੱਛੇ ਬਾਮਣ ਆਖ ਸੁਣਾਵੇ। ਤੰਨੇ ਨੇ ਸਭ ਕੁਝ ਵੇਖਿਆ, ਠਾਕਰਾਂ ਦੀ ਸੇਵਾ ਹੁੰਦੀ ਏ, ਭੋਗ ਨੂੰ ਆਉਂਦੇ ਆ, ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਚਿਹਰੇ ਖਿੜੇ ਹੁੰਦੇ ਆ, ਤੇ ਇਹ ਕੀ ਕਾਰਨ ਪੁੱਛਿਆ ਤੰਨੇ ਨੇ। ਠਾਕੁਰ ਦੀ ਸੇਵਾ ਕਰੇ ਜੋ ਇੱਛੇ ਸੋਈ ਫਲ ਪਾਵੇ। ਸਾਰੇ ਫਲ ਵਾਲੋ ਠਾਕੁਰ ਦੀ, ਠਾਕੁਰ ਦੀ ਵੀ ਜਿੱਥੇ ਤੇਰਾ ਮਾਂ ਵੀ ਨੀ, ਪਿਓ ਵੀ ਨੀ, ਭੈਣ ਵੀ ਨੀ, ਭਾਈ ਵੀ ਨੀ, ਉੱਥੇ ਤੇਰਾ ਕੌਣ ਸਹਾਈ ਹੋਈ। ਉਹ ਸੁਖਮੀ ਸਾਹਿਬ ਚ ਲਿਖਦੇ ਆ, ਪੜੋ ਸਾਰ ਸਾਰ, ਜਹੇ ਮਾਤ ਪਿਤਾ ਸੁਤ ਮੀਤ ਨਾਮ ਭਾਈ, ਮਨ ਮਾ ਨਾਮ ਤੇਰੇ ਸੰਗ ਸਹਾਈ। ਜਿੱਥੇ ਮਾਂ ਪਿਓ ਪਿਓ ਭੈਣ ਭਾਈ ਨਹੀਂ, ਪਰਦੇਸ਼ ਉੱਥੇ ਸਹਾਈ ਹਾਈ ਹੋਣ। ਬਹੁਤ ਬੱਚੇ ਰੋਂਦੇ, ਬੜੇ ਬੱਚਿਆਂ ਦੇ ਜੀਵਨ ਗਲਤ ਹੋ ਜਾਂਦੇ ਆ,
ਉੱਥੇ ਕਿਉਂਕਿ ਮਾਂ ਪਿਓ ਦਾ ਡਰ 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 ਪਰ ਸਹੀ ਕਿਹੜੇ ਰਹਿੰਦੇ ਰਹਿੰਦੇ ਜਿਹੜੇ ਨਾਮ ਦੀ ਓਟ ਲੋਟਦੇ ਗੁਰੂ ਦਾ ਆਸਰਾ ਲੈਂਦੇ ਬੁੱਲੇ ਸ਼ਾਹ ਨੇ ਕੋਈ ਕਵਿਤਾ ਲਿਖੀ ਹੈ ਮਹਾਂਪੁਰਸ਼ਾਂ ਨੇ ਉਹ ਕਹਿੰਦੇ ਬੱਚੀ ਦਾ ਵਿਆਹ ਵਿਆਹ ਕੋਈ ਉਹਨੂੰ ਰੁਪਈਏ ਦਿੰਦਾ ਹੈ ਕੋਈ ਉਹਨੂੰ ਸੋਨਾ ਚਾਂਦੀ ਦਿੰਦਾ ਹੈ ਕੋਈ ਕੋਈ ਉਹਨੂੰ ਲੀੜੇ ਕੱਪੜੇ ਦਿੰਦਾ ਹੈ ਸਾਰੇ ਜਿਹੜੇ ਰਿਸ਼ਤੇਦਾਰ ਹੈ ਕੋਈ ਨਾ ਕੋਈ ਦਿੰਦੇ ਉਹਨੇ ਕਿਹਾ ਜੀ ਸਾਰੇ ਰਿਸ਼ਤੇਦਾਰਾਂ ਨੇ ਮੇਰੀ ਸ਼ਾਦੀ 'ਚ ਕੋਈ ਨਾ ਕੋਈ ਮੈਨੂੰ ਦਿੱਤਾ ਤੇ ਮਾਂ ਪੁੱਛੋ ਤੁਸੀਂ ਵੀ ਕਿਰਪਾ ਕੋਈ ਨਾ ਕੋਈ ਮੇਰੀ ਝੋਲੀ 'ਚ ਪਾਓ ਮਹਾਂਪੁਰਖ ਕਹਿੰਦੇ ਜਾ ਫਿਰ ਸੁਣ ਸੁਣ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਤੇਰੀ ਝੋਲੀ 'ਚ ਬਹੁਤ ਕੁਝ ਪਾਇਆ ਪਰ ਉਹ ਸਭ ਕੁਝ ਮੁੱਕਣ ਵਾਲਾ ਖਤਮ ਹੋ ਜਾਣਾ ਅਸੀਂ ਤੈਨੂੰ ਤੇਰੀ ਝੋਲੀ 'ਚ ਪਾਉਂਦੇ ਹਾਂ ਕਿੰਨੀ ਤੈਨੂੰ ਰੱਬ ਨਾ ਭੁੱਲੀ ਦੁਆਏ ਫਕੀਰਾਂ ਦੀ ਅਸੀਂ ਦੁਆ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਕਿ ਤੈਨੂੰ ਕਦੀ ਰੱਬ ਭੁੱਲੇ ਤੂੰ ਪਾਠ ਕਰਦੀ ਰਹੀ ਤੂੰ ਗੁਰੂ ਦੀ ਓਟ ਲੈਂਦੀ ਰਵੇ ਤੈਨੂੰ ਕਦੀ ਰੱਬ ਨਾ ਭੁੱਲੇ ਰੱਬ ਦੁਖੀ ਉਹ ਹੁੰਦੇ ਨੇ ਜਿਹੜੇ ਰੱਬ ਨੂੰ ਭੁੱਲ ਜਾਂਦੇ ਆ ਪਰਮੇਸ਼ਰ ਦੇ ਭੁੱਲੇ ਕਤਕ ਦੇ ਮਹੀਨੇ 'ਚ ਕਿਹਾ ਗਿਆ ਜਦੋਂ ਅਸੀਂ ਰੱਬ ਨੂੰ ਭੁੱਲਦੇ ਹਾਂ ਫਿਰ ਬਿਮਾਰੀਆਂ ਲੱਗਦੀਆਂ ਨਿਤਨੇਮ ਛੱਡਦੀਆਂ ਫਿਰ ਵਿਯੋਗ ਵਿਛੋੜੇ ਲੱਗਦੇ ਵੇਮੁਖ ਹੋਏ ਰਾਮ ਦੇ ਲੱਗਣ ਜਨਮ ਵਿਯੋਗ ਕਹਿੰਦੇ ਪਰਮੇਸ਼ਰ ਦੇ ਭੁੱਲਿਆਂ ਵਿਆਪਣ ਸਵੇ ਰਵੇ ਅਸੀਂ ਬਹੁਤ ਠਾਠ ਬਣੇ ਹਾਂ ਸਾਰਿਆਂ ਦੀ ਜਾਈਦਾ ਬਣਾਈ ਦੇ ਸੇਵਾ ਬਾਬਾ ਜੀ ਨੇ ਲਾਈ ਸੀ ਬਣਾ ਕੇ ਫਿਰ ਕੋਈ ਨਾ ਕੋਈ ਮਹਾਂਪੁਰਸ਼ ਮਹਾਤਮਾ ਉੱਥੇ ਬਾਬਾ ਜੀ ਭੇਜ ਦਿੰਦੇ ਸੀ ਜਾਂ ਅਸੀਂ ਛੱਡਦੇ ਸੀ ਅਸੀਂ ਫਿਰ ਜੇ ਦੇਖਦੇ ਸੀ ਫਿਰ ਅਸੀਂ ਵੇਖ ਲਈਦੇ ਸੀ ਵੀ ਇਹ ਕਿਵੇਂ ਠਾਠ 'ਚ ਰਹਿਣ ਵਾਲਾ ਜਿਹੜਾ ਸੇਵਾਦਾਰ ਉਹ ਗੁਰੂ ਸਾਹਿਬ ਦੀ ਸੇਵਾ ਕਰੇ ਟਾਈਮ ਟਾਈਮ ਭੋਗ ਲਵਾਵੇ ਮਹਾਰਾਜ ਦੇ ਬਸਤਰ ਬਦਲੇ ਇਹ ਮਰਿਆਦਾ ਹੈ ਨਾ ਸਾਡੀ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਉੱਠ ਕੇ ਇਸ਼ਨਾਨ ਕਰਕੇ ਆਪਦੇ ਟਾਈਮ 'ਤੇ ਸੱਚਖੰਡ ਵਿੱਚ ਜਾ ਕੇ ਸੱਚਖੰਡ ਦੀ ਸਾਰੇ ਪਾਸਿਓਂ ਸੇਵਾ ਸਾਰੇ ਰੁਮਾਲੇ ਝਾੜਦੇ ਵਿਛਾਈਆਂ ਲਾਉਣੀਆਂ ਨੇ ਰੁਮਾਲਾ ਬਦਲਣਾ ਹੈ ਫਿਰ ਧੰਨ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਸਾਹਿਬ ਦਾ ਪ੍ਰਕਾਸ਼ ਕਰਨਾ ਪ੍ਰਕਾਸ਼ ਕਰਕੇ ਸੋਹਣੇ ਤੋਂ ਸੋਹਣਾ ਰੁਮਾਲਾ ਪਾਉਣਾ ਗੁਰੂ ਸਾਹਿਬ ਸਾਡੇ ਸੋਹਣੇ ਲੱਗੇ ਫਿਰ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਦੁੱਧ ਦਾ ਥਾਲ ਸਜਾ ਕੇ ਨਾਲ ਕੋਈ ਪੰਜੀਰਾ ਬਿਸਕੁਟ ਰੱਖ ਕੇ ਫਿਰ ਉਹ ਪੰਜ ਸੱਤ ਮਿੰਟ ਬਹਿ ਕੇ ਜਪਜੀ ਸਾਹਿਬ ਦਾ ਪਾਠ ਕਰਕੇ ਉਹ ਭੋਗ ਲਾਉਣਾ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਕੀਰਤਨ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰਦਾ ਕੀਰਤਨ ਸਮਾਪਤੀ ਹੋਏ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਫਿਰ ਪ੍ਰਸ਼ਾਦੇ ਦਾ ਭੋਗ ਥਾਲ ਸਜਾ ਕੇ ਪਰਦਾ ਚੱਕਣਾ ਹੈ ਮਹਾਰਾਜ ਦੇ ਦਰਸ਼ਨ ਕਰਾਉਣੇ ਹੈ ਪ੍ਰਸ਼ਾਦੇ ਦਾ ਥਾਲ ਸਜਾ ਕੇ ਭੋਗ ਲਾਉਣਾ ਹੈ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਵੇਖਣਾ ਵੀ ਸਤਿਗੁਰੂ ਰਾਤ ਦੇ ਉੱਠੇ ਹੋਏ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਦਿਨੇ ਵੀ ਆਰਾਮ ਕਰਾ ਦੇਣਾ ਫਿਰ ਗੁਰੂ ਸਾਹਿਬ ਰਾਜਮਾਨ ਕਰ ਦੇਣਗੇ ਸੁੱਖ ਆਸਨ ਕਰ ਦੇਣੇ ਆ ਸਤਿਖੰਡ ਬੰਦ ਕਰ ਦੇਣਾ ਮਾਂ ਬਾਪ ਜਿਹੜਾ ਹੋਰ ਸੱਚਖੰਡ ਜਾਂ ਕਮਰਾ ਉਪਲਾ ਹੁੰਦਾ ਸ਼ਾਮ ਦੇ ਵਕਤ ਦੁਪਹਿਰੇ ਪ੍ਰਸ਼ਾਦਾ ਫਿਰ ਛਕਾਉਣਾ ਮਹਾਰਾਜ ਗੁਰੂ ਸਾਹਿਬ ਬਰਾਜਮਾਨ ਹੀ ਹੁੰਦੇ ਆ ਪਰ ਪ੍ਰਤੱਖ ਹੁੰਦੇ ਨੇ ਲੰਗਰ ਜਿਹੜਾ ਆਵੇ ਪਹਿਲਾਂ ਦਾ ਭੋਗ ਲਾਉਣ ਫਿਰ ਛਕਣਾ ਮਰਿਆਦਾ ਹੈ ਕਿ ਇਹ ਚੀਜ਼ ਅੰਮ੍ਰਿਤ ਬਣ ਜਾਂਦੀ ਹੈ ਕਈਆਂ ਦੇ ਘਰਾਂ 'ਚ ਲੜਾਈਆਂ ਸੀ ਬੇਚੈਨੀਆਂ ਸੀ ਬੱਚੇ ਜਿੱਦ ਕਰਦੇ ਸੀ ਮਨ ਮਰਜ਼ੀਆਂ ਕਰਦੇ ਸੀ ਉਹ ਸਾਡੇ ਬਾਬਾ ਜੀ ਨੂੰ ਆਣ ਕੇ ਪੁੱਛਦੇ ਸੀ ਮਹਾਰਾਜ ਵੀ ਕਿਵੇਂ ਕਰੀਏ ਸਾਡੇ ਬੱਚੇ ਜਿੱਦ ਕਰਦੇ ਆ
ਘਰ ਚ ਲੜਾਈ ਚੱਲਦੀ, ਮਨ ਮਰਜ਼ੀਆਂ ਕਰਦੇ ਆ ਸਾਰੇ, ਤੇ ਇਹ ਕਿਵੇਂ ਬਦਲ ਜਾਣ। ਉਹ ਕਹਿੰਦੇ ਵੀ ਤੁਸੀਂ ਰੋਜ਼ ਮਹਾਰਾਜ ਦਾ ਪ੍ਰਕਾਸ਼ ਕਰ ਲਓ, ਚਾਹੇ ਉਹ ਸੇਵਾ ਵੱਡੀ ਇਹ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦੀ, ਇੱਕ ਛੋਟੇ ਕਮਰੇ ਚ ਆਸਣ ਲਾ ਲਓ, ਨਹੀਂ ਤਾਂ ਘਰ ਚ ਮੰਜਾ ਲਾ ਲਓ, ਕਿਸੇ ਪਾਸੇ ਪਰਦਾ ਲਾ ਲਓ, ਉੱਥੇ ਪ੍ਰਸ਼ਾਦੇ ਦਾ ਭੋਗ ਲਗਾ ਕੇ ਨਾ, ਜਦੋਂ ਪੱਕੇ ਗੁਰੂ ਸਾਹਿਬ ਅੱਗੇ ਭੋਗ ਲਵਾ ਕੇ ਫਿਰ ਸਾਰੇ ਪਰਿਵਾਰ ਚੋ ਸਾਰੇ ਲੰਗਰ ਚ ਲਾ ਲਿਆ। ਤਿੰਨੇ ਟਾਈਮ ਜਦੋਂ ਰੋਟੀ ਖਾਣੀ ਆਣੀ, ਚਾਹ ਦੋ ਟਾਈਮ ਦਾ ਭੋਗ ਲਵਾ ਦੇਣਾ ਸਵੇਰੇ ਸ਼ਾਮ, ਤੇ ਤੁਹਾਡੇ ਬੱਚਿਆਂ ਦੀ ਬੁੱਧ ਚੰਗੀ ਬਣੀ, ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਖਿਆਲ ਚੰਗੇ ਹੋਣ, ਉਹ ਨਸ਼ਿਆਂ ਤੋਂ ਸ਼ਰਾਬਾਂ ਤੋਂ ਬਚਣ, ਕਿਉਂਕਿ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਰੋਜ਼ ਗੁਰੂ ਦਾ ਅੰਮ੍ਰਿਤ ਸ਼ੀਸ ਪ੍ਰਸ਼ਾਦ ਗੁਰੂ ਸਾਹਿਬ ਨੂੰ ਮੰਨੋ, ਠਾਕਰ ਦੀ ਸੇਵਾ ਕਰੇ ਜੋ ਇੱਛੇ ਸੋਈ ਫਲ ਪਾਵੇ ਧੰਨਿਆ। ਕਹਿੰਦਾ ਤੁਸੀਂ ਇਹ ਕਿਉਂ ਪੁੱਛਦੇ ਕੀ ਮਿਲਦਾ? ਕਹਿੰਦੇ ਵੀ ਇਹ ਠਾਕਰ ਨੇ ਸਾਡੀ, ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਸੇਵਾ ਕਰਨ ਨਾਲ ਜੋ ਚਾਹੀਏ ਫਲ ਮਿਲਦਾ। ਐਸੇ ਜੀਵਨ ਬਣਾਓ ਗੁਰੂ ਦੇ, ਗੁਰੂ ਦੇ ਚਰਨਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਜੁੜ ਕੇ ਸੱਚੇ ਸੇਵਕ ਬਣ ਜਾਓ, ਤੇ ਨਹੀਂ ਪੂਜਣਾ ਕਿਸੇ ਪਹਾੜਾਂ ਵਾਲੀ ਦੇਵੀ ਨੂੰ, ਕਿਸੇ ਪੀਰ ਨੂੰ ਨਹੀਂ ਪੂਜਣਾ, ਕਿਸੇ ਮੜੀਆਂ ਮਸਾਣਾਂ ਨੂੰ ਨਹੀਂ ਪੂਜਣਾ। ਗੁਰੂ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਇਹ ਸਾਰੀਆਂ ਰੋਕੀਆਂ ਕਿ ਇਹ ਦੇਖਾ ਦੇਖੀ ਦੀ ਪੂਜਾ ਹੈ, ਇਹਨਾਂ ਵਿੱਚ ਰੱਬ ਨਹੀਂ ਹੈ। ਕੋਈ ਕਿੱਧਰ ਜਾਂਦਾ, ਕੋਈ ਕਿੱਧਰ, ਗੁਰੂ ਗ੍ਰੰਥ ਸਾਹਿਬ ਰੱਬ ਨੇ, ਇਹਨਾਂ ਚ ਰੱਬੀ ਬਾਣੀ, ਇਹ ਸੱਚੇ ਨੇ। ਹਰ ਪਿੰਡ ਪਿੰਡ ਵਿੱਚ ਗੁਰਦੁਆਰਾ ਗੁਰੂ ਗ੍ਰੰਥ ਸਾਹਿਬ ਦਾ, ਤੇ ਜਿਹੜੇ ਵੀ ਲੋਕ ਦੂਜਿਆਂ ਪਾਸਿਆਂ ਜਾਂਦੇ ਆ ਨਾ, ਉਹ ਵੀ ਜਦੋਂ ਬੱਚੇ ਦਾ ਵਿਆਹ ਕਰਦੇ ਆ, ਗੁਰੂ ਗ੍ਰੰਥ ਸਾਹਿਬ ਤੋਂ ਹੀ ਲਾਵਾਂ ਲੈਂਦੇ ਆ। ਪੂਜਾ ਸ੍ਰੀ ਗੁਰੂ ਗ੍ਰੰਥ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਦੀ, ਸੰਗਤ ਮਹਾਂਪੁਰਖਾਂ ਦੀ। ਪੜ੍ਹ ਲਓ ਇੱਕੋ ਓਂਕਾਰ ਸਤਨਾਮ ਨਿਰਭਉ ਨਿਰਵੈਰੀ ਅਜੂਨੀ ਸੈਭੰ ਗੁਰ ਪ੍ਰਸਾਦ ਜਪ ਆਲ ਸਚ ਜੁਗਾਲ ਹੈਪੀ ਸਚ ਨਾਨਕ ਹੋਸੀ ਪੀ ਸਚ ਧੰਨ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਧੰਨ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ। ਸੰਗਤ ਦੀ ਸੇਵਾ ਕੀਰਤਨ ਘਰ 'ਚ ਕਰਾਉਣਾ, ਮਹਾਂਪੁਰਖਾਂ ਨੂੰ ਬਣਾਉਣਾ, ਲੰਗਰ ਪ੍ਰਸ਼ਾਦ ਛਕਾਉਣਾ, ਸੇਵਾ ਇਹੋ ਜਿਹੀਆਂ ਕਰਨੀਆਂ, ਦੁੱਖ ਨਿਕਲ ਜਾਂਦੇ ਨੇ। ਇਹ ਸਾਡੇ ਘਰ ਦੀ ਮਰਯਾਦਾ ਹੈ। ਲੋਕ ਪੰਡਤਾਂ ਨੂੰ ਪੂਜਦੇ ਆ, ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਸੱਦਦੇ ਆ, ਉਹਨਾਂ ਤੋਂ ਮੰਤਰ ਪੜ੍ਹਾਉਂਦੇ ਆ, ਪਰ ਜਿਹੜੇ ਗੁਰੂ ਸਾਹਿਬ ਨੂੰ ਮੰਨਣ ਵਾਲੇ ਆ, ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਗੁਰਸਿੱਖਾਂ ਨੂੰ ਬਣਾਉਣਾ, ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਪ੍ਰਸ਼ਾਦਾ ਪਾਣੀ ਛਕਾਉਣਾ ਹੈ, ਮਾਇਆ ਵੀ ਦੇਣੀ, ਬਸਤਰ ਵੀ ਦੇਣੇ, ਗ੍ਰਹਿਣ ਟਲ ਜਾਂਦਾ। ਇਹ ਉਪਾਅ ਸਭਨਾ ਪਾਵਾਂ ਸਿਰ ਪਾਓ ਹੈ ਹਰ ਨਾਮ ਪ੍ਰਾਪਤ ਹੋਏ। ਉਹ ਪਾਠ ਕਰਨ, ਉਹ ਗੁਰੂ ਸਾਹਿਬ ਅੱਗੇ ਬੇਨਤੀਆਂ ਕਰਨ, ਤੁਸੀਂ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਸੇਵਾ ਕਰੋ, ਤੁਹਾਡਾ ਦੁੱਖ ਹੌਲਾ ਹੋਏਗਾ, ਘਟੇਗਾ। ਮਹਾਂਪੁਰਸ਼ਾਂ ਨੇ ਅਸੀਸ ਦਿੱਤੀ ਸੀ ਲੜਕੀ ਨੂੰ ਕਿ ਨੀ ਤੈਨੂੰ ਰੱਬ ਨਾ ਭੁੱਲੀ, ਦੁਆਏ ਫਕੀਰਾਂ ਦੀ ਇਹ ਹਾ। ਕਹਿੰਦੇ ਰੱਬ ਨਾ ਭੁੱਲੀ, ਹੋਰ ਸਭ ਕੁਛ ਭੁੱਲੀ, ਰੱਬ ਦਾ ਭੁੱਲਣ ਕਿਹਾ। ਉਸ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਨੂੰ ਨਹੀਂ ਭੁੱਲਣਾ, ਉਸਨੂੰ ਸਦਾ ਚਰਨਾਂ ਨਾਲ ਜੁੜ। ਗੁਰੂ ਸਾਹਿਬ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੋਰ ਪੰਕਤੀਆਂ ਵੀ ਆਉਂਦੀਆਂ ਗੁਰੂ ਗ੍ਰੰਥ ਸਾਹਿਬ ਵਿੱਚ, ਕਿ ਪੇਕਿਆਂ ਦੇ ਘਰ ਵਿੱਚ ਰਹਿੰਦਿਆਂ ਲੜਕੀ ਗੁਰੂ ਨਾਲ ਜੁੜ ਗਈ, ਪਾਠ ਕਰਨ ਲੱਗ ਪਈ ਹੈ, ਸੰਗਤ ਕਰਨ ਲੱਗ ਪਈ ਹੈ। ਜਦੋਂ ਉਹ ਸਹੁਰੇ ਘਰ 'ਚ ਜਾਏਗੀ ਨਾ, ਉੱਥੇ ਫਿਰ ਉਹਦੇ ਜਿਹੜੇ ਦੁੱਖ ਤਕਲੀਫ ਵਿਘਨ ਆਉਣ ਵਾਲੇ ਹਨ, ਉਹ ਪਾਠ ਕਰਕੇ ਦੂਰ ਕਰ ਲਏਗੀ।
ओट लेके दूर कर लेगी, वो ढोलेगी नहीं कि एड्डी वड्डी तकलीफ आ गई, एड्डा वड्डा दुख आ गया। बैठे रहो भाई, असी पहली बारी इतने समा थोड़े लाने लगे हैं 12 बजे, नहीं तो असी 2 बजे ती सारू लाने रात बिठाई का पूरा। संगत जी बैठे रहो, उठना नहीं बिचो, ये गलती भी हो जाती जो आप लंघने किसी के पैर वजद किसी के कोई संगत दे समा बह के कट लो। गुरु साहब के कोल सौखा लोन जान की उठन की साव देना, उठ के संगत का मन जरा लग्या रवे। साडा भी ख्याल तुसी जुड़े जे इधर गुरु साहब वाले पासे, असी जुड़े हुए थोड़े ना, जे साडे च हिलजुल होगी कोई कोई कुछ करे कोई कुछ करे तुसी परेशान हो जाना कि बाबे की करते पैने, ते जे तुसी करोगे ते असी परेशान हो जाना। असी तुहाडे विच रब देखदे पए, तुसी सारिआं विच रब देखदे। संगत जिहड़ी जुड़ी होवे, कहिंदे संगत तों सिण कहिंदे आ, ते फिर 2 बजे असी समां लाईदा जाके इशनान करके, फिर 2 बजे तों 3 बजे तीं समां ला लईए, 2 तों 2:30 तों 3:30 ला लीए घंटा कु। पहले 2-2 घंटे लाई दे सी, हुण घंटा कु लाई दा समय समय नाल हुंदा है। ते जिन्ना गुरु साहब लवा लैण फिर दिने भी हुंदी सेवा गुरु साहब की हाजरी। इह साडा सुख कि सगल सृष्ट को राजा दुखी आ, माया भी लै ली, कोठियां भी लै लियां, हुक्म भी चला ले, पुलिस सारी उन्दे अंदर, सारी सरकार, सारा पंजाब का खजाना उन्दे अंदर है, तो वह मुख्यमंत्री परेशान क्यों है? वो परेशान कहदे वास्ते? उन नाम नहीं जपता, बाणी नहीं पढ़ती। अपने इधर प्रकाश सिंह बादल सी, उन्हां दी काफ़ी उम्र हो गई सी, कई बारी मुख्यमंत्री रहे आ, पर वह बहुतियां परेशानियां का सामना नहीं करते। कारण की सी कि उन्हां दे घर गुरु ग्रंथ साहिब प्रकाश सी, जिहड़ी उन्हां दे घर नूंह आई सी ना, वह बड़ी गुरु नाल प्यार करती सी, नाम जपती सी, वह नानक साहब दे सेवक सी। बाबा ईश्वर सिंह जी दे कोल आउंदे सी मजीठिया परिवार, वह बीबी वेख लो अजे ताई भी किते किधरे भी बोले, विधानसभा लोक सभा किते किसे थां ते भी जावे उन्हें सिर ढकिया हुंदा कि महापुरशां ने मत दित्ती सी बेटा सिर नूं ढक के रखी, तू इन्ना को काम करना है ते गुरु रब तेरी पत ढक के रखेगा। सिख धर्म दे विच बीबियां नंगे सिर नहीं रहिंदियां, सिर ढक के रखना ही नहीं कि पेंटा पुंटा पा लियां ते बाहर जाके नंगे सिर काम करन लग गईआं। बाहर कई थां होंदे भी इहो जिहे कहिंदे सिर ते तुसीं नहीं लै सकदे, उत्थे भी रखना सिर ढकना। सिर असी गुरु नूं दित्ता होया, इह साडे गुरु दा है, असी इहनूं ढक के रखना है। बाबा अतर सिंह जी ने एक बारी संगत भरिया दवान सी, 40 दिन वो ज्ञानी ज्ञान करते रहे, पाठी पाठ करते रहे, लैक्चरार लगे रहे, जथे लगे रहे कि असी अमृत छकाउणा इत्थे सारे इलाके, कोई भी ना तैयार होया। मस्तूआं ने बाबा अतर सिंह जी कोल आ गए, जी तुसीं आओ, तुसीं कृपा करो। एक दो दवान उन्होंने लाए, उन्होंने कहा भाई सारे गुरु वाले बन जाओ, गुरु वाले जेड़ा गुरु वाला नहीं होता तो ना लेना भी माड़ा है, निगुरे का है ना बुरा। सारे अमृत छकड़ो, कोई अमृत का बोझ नहीं जी, तुसी सिर ते चुनिया लेंदे जे, सिर बीबियां गुत कर दिया, भाई जूड़ा कर दे विच एक कंघा रख लग, किन्ना को बोझ। कह लगे
कृपाण रख लो गल च, नहीं तो खंडा कृपाण गल च पा लवो। ये किन्ना कु बोझ है गल च कृपाण पाउण दा। तीसरा असी सारे कपड़े पाउणे आ, पेंटां पजामे कछे, ते उहदी थां ते कशहरा पा लो गुरु दा दित्ता। हत्थां विच असी सोने दे कड़े कई चीज़ां पाउणे आ, एक कड़ा लो सरब लो दा जां कोई भी गुरु दे नां दा कड़ा पा लो। कड़े का नाम है कि गुरु ने तेन फड़िया होया, गुरु की हथ कड़ी लगी हुई, तू माड़े पासे जा नहीं सकता। चोरों बदमाशों नशा वेचने वालों कड़ी लग जाए तो वो फिर माड़े काम नहीं कर सकते। जो सानू गुरु का कड़ा लग जाएगा तो असी भी नहीं फिर माड़े कर सकते। गल है कि पंजा ककारा की। दूजा ये कि हर एक आदमी चाहता मैं इज्जत का पक्का रवान, माड़े काम ना करा, बुरे पासे ना जावा। ये तंबाकू मास शराब नहीं वरतना किन्ना कु औखा है। सवेरे उठ के थोड़ा जा पाठ कर लेना, शामी कोई अमृत औखा नहीं। तीन चार करहता ने, पंज ककार रखने आ, ते गुरु साहब नूं मनना है, सवेरे शाम पाठ करना है। महापुरशां ने समझाया भी सारे तुसी गुरु वाले बन जाओ, ते सारे दा सारा पंडाल उन्हां दा 10-12 बंदे 40 दिन तैयार कीते, क्योंकि जिन्हां दे अंदर नहीं उन्हां दा क्या भी असर नहीं करता। जिहड़े अंदरों भरपूर ने, जिन्हां नाल रब है, वो सारा पंडाल ही खड़ा होके अमृत छकन नूं तैयार हो गया कि असी सारी छकांगे। महापुरशां ने बाटा अमृत दा तैयार करिया, पंज सिंह लगे ते पूरे दे पूरे पंडाल नूं अमृत छकाता। ज्ञानी जिहड़े पढ़ के आए सी कई कई साल, कालजा विचों टकसालों विचों बड़ा सिख के आए थे, जिन्हें पाठी सी बड़े सियाने सियाने, रागी सी बहुत कीर्तन करने वाले, प्रचारक प्रचार करने वाले, वो सारे संतों को आ गए कि महाराज तुहाडे कोल कीड़ी ऐसी बूटी है जिहड़ी तुसी संघाई ते सारी खड़े हो गए अमृत छकण च। असी तां पूरा वाह लाता, कोई तैयार नहीं होया। वो कहिंदे देखो भाई, आ मेरा दाड़ा है ना, ये गुरु गोबिंद सिंह दा दाड़ा है, आ जिहड़ा मेरा चेहरा है ये गुरु गोबिंद सिंह दा चेहरा है, ते मैं तां है ही नहीं, मैं नहीं, मेरा प्यारा गुरु गोबिंद सिंह ही खड़दा। जदों मैं खड़दा मैं अपनी मैं नूं कढ़ के सिट देना, ते बाजा वाले खड़दे आ, ते भाई फिर कोई बाजा वाले अगे तो कोई भी नहीं ना करेगा, वो ता सिर मंगण, ते वो ता सिर देण नूं भी तैयार हो जाणगे, पंज प्यारिया वांगू सीस भी भेटा कर देंगे। वो कहना सी गोली चला के देखनी है, निशाना विखना तो पक्का है कि नहीं पक्का। कोई आदमी अगे खड़ो, उन्हां दे अगे तां सेवादार लड़ लड़ के खड़न, वो मुंडा खड़े फिर बुढ़ा खड़े, आपसे लड़न भी मेरे गोली बजे। गुरु साहब दे अखां च जल भर आया, कहिंदे आ प्यार इन्हां ने तन मन वारिया होया। फिर उन्हां दे गोली नहीं मारी, महाराज ने उन्हां दे प्यार अगे गोली नहीं मारी, आप झोगे आखो सी। कहिंदे नैन भरे आए सतगुरु कहण लगे, मेरे विख सिखां दा वेख प्यार डलिया। मैनू भाड़े वाले किराए वाले नहीं चाहिए, ओहो जे सिख दरकार डलिया। उहदे कोल फौजां किराए वालियां सी, पैसे वाले तनखा वाले सी। इन्हां प्यारियां दे सच्चे प्यार वल्लों मैं तां वार दित्ते ने पुत चार गल्ले। मेरे घर विच किबर नूं थां है नहीं, मैं तां प्रेम दा हां खरीदार डलिया। गुरु साहब प्यार करदे आ आपदे सिखां दे नाल, ते महापुरश कहिंदे मैं कदी झूठे हाथ नहीं लाए दाड़े नाल।
मैं कहना भी गुरु का दाड़ा है, मैं साफ सुथरा कभी रोम नहीं कटना, कभी कोई झाड़ना साड़ना नहीं। ये हुण गुरु गोबिंद सिंह का चेहरा बन गया, वो गुरु का चेहरा है। तो गुरु साहब सहाई होंदे ने, तन मन धन गुरु साहब नूं अर्पण कर दिओ, तो गुरु साहब मन जाणगे, तुहाडे परिवार सही हो जाएगा, आपस में लड़ाई खत्म हो जाएगी, माया सुख देन लग पेगी, नहीं तो माया दुख देन लग पैंदी। कारोबार होएगा, जमीन च बरकत पएगी, तुहाडी देह तंदुरुस्त रहेगी। कादे नाल ठाकर दी सेवा करी, जो इच्छे सोई फल पावे। जां तां गुरुद्वारे जाके झाड़ू ला ते सेवा कर, महाराज दे रुमाले झाड़ घंटा सवेरे घंटा शाम, नहीं तां घर च गुरु साहब की सेवा कर ला, किसी डेरे च किसी गुरुद्वारे जाके महापुरशां कोल जाके सेवा कर लो। गुरु साहब सहाई होंदे आ। बाबा जी कोल पुछो, बाबा जी बड़ी शक्ति वाले सी, बाबा मां हरनाम सिंह जी, उन्हां वर्गी शक्ति नहीं किते देखी ना किते सुनी। जिन्ना एक कौडा राक्ष नहीं कई कौडे राक्ष देवते बना दे, एक सज्जन ठग नहीं कई सज्जन ठग। किताबां पढ़ो 13 भाग ने। एक भूमिया चोर नहीं पता नहीं किन्ने कोई चोर उन्होंने संत बना दे। नशैड़ी गौण वालियां कंजरियां वेशवा, एक गणका पापड़ नहीं तारी, पता नहीं किन्निया को पापण गणका वेशवा उन्होंने संत बनाता, उन्होंने चोले पाले, वो नाम जपन लग पे। जिहड़े जुए खेलते सी, माड़े काम करते सी, वो माड़ा फड़ के चिट्टे बस्त्र धारण करके माड़ा फड़ के नाम जपन लग पे। कहिंदे पशुआं प्रेतां तो देवते ना बनन ते फिरता गुरु नानक की नज़र नहीं। गुरु नानक तो पशुआं ते प्रेतां नूं देवते बना दिंदा। मैं एक सिर्फ अपने पिता जी नहीं, पूरा इलाका पईआं रहिंदियां सी, रोज लड़दे रहिंदे सी आपस च, ते शराब पूरी चलदी सी। पाकिस्तानों घर बार सारा उजाड़ के आए सी, इत्थे शराबा पींदे सी, शिकार खेड़दे सी, मांस खांदे सी। ते बाबा कुंदन सिंह महाराज दे कोल आए 5-7 जने, मत्था टेकिया। बाबा जी कहिंदे भी आ तां लोहरीए भाऊ लगदे। बाबा जी भी उत्थों दे सी। मेरे पिता जी नूं कहिंदे भी आ भाऊ, तां कहिंदे मेरे नाल पढ़दा रहा उत्थे पाकिस्तान। साडा ते बाबा जी का पिंड कट्ठा सी, 12 टिब्बियां दे विच सी। बाबा जी का पिंड गज्जन सिंह वाला सी, साडी नाल भागो की टिब्बी सी। एवें वो 12 पिंड सी जिथे बाबा आनंद सिंह महाराज जाते होंगे सी, जिन्हां ने कृपा की सी। साडे दादा जी मत्था टेकण गए, संगत करन गए, तो महापुरखां ने बचन सुनाया भी जिगृस्ती भी महापुरश बन सकता है। चार आश्रम नहीं गिस्ती वास्ते, 100 साल की उम्र गिनी गई है। 25 साल पहली उम्र ब्रह्मचारी रहे, शादी तो पहलो वो ब्रह्मचारी बन गया। फिर कहिंदे 25 तो 50 तक गृहस्थी बन जाए, बच्चियां नूं जन्म देवे, संभाले पाले पोसे। कहिंदे 50 साल ते सन्यास लै लवे घर दे विच, नाम जपे गुरु दा, दूजे पासे सन्यास लै जे, बच्चे वड्डे हो जाणगे, ब्याह जाणगे, घटा देवे जिम्मेवारियां, नाम जप सन्यासी बण गए। 50 तो 75 तक, ते 75 तो 100 तक बणवासी बण गए। घर छड़ के किसी तीर्थ किसी जंगल च बैठ जाए, नाम जपे। तो उन्होंने जिन्हों दियां 5 धीआं सी, 5 पुत्र सी, उन्होंने मैं घर विच सन्यासी बनते वेखिया। बजुर्ग सी साडे दादा लाभ सिंह जी, 50 साल की उम्र च उन्होंने
एक करमंडल लेके 42 थले आसन ला लिया ते आपदा कोठा वखरा बना लिया। दादी साड़ी मोह माया से इधर उधर जाती आँदी सी धियां कोल पुत्रां कोल उन्हां दा नहीं सी, उन्हां दा राती 1 बजे उठ के इशनान करके उत्थे बह के माला फेरनी ते गुरु साहब नूं मत्था टेकणा। शाम नूं भी उन्होंने साधुआं वांगू गड़वा फड़ के बाहर जंगल पाणी जांदे सी। आपदी मौज मस्ती च रहना, मोह माया दीआं गल्लां नहीं करनियां परिवार नाल। दिल परिवार ठीक सी, नाम जपदे सी। एक भी साडा घर दा मैंबर नाम जपण लग पेगा ना साडे घर च ते सारिआं नूं सुख मिल जाणा। दादी जपे, दादा जपे, नाले पूजण योग हो जाणगे। मोह माया दा खेड़ा छड़ गया। पुत करदे ने, नूहां करदियां कम्म करन दे उहनां नूं। तुसीं बिलकुल वक्खरे हो के बह के रब दे नाल बण ला लो। उन्होंने कहा सी भी निक्कियां हुंदियां ढग्गे चारे, वड्डे होया हल वाया, बुढ़िया होया माला फड़ ली ते रब दा लांभा लाया। अज हू समझ कछ बिगड़ियो ना हण। कहिंदे तू 50-60 साल तो बाद ही समझिया, हुण छड्ड दे सारे काम हो जी ते उहदे नाम दी माला फेर। पढ़ियो स्वासां दी माला नाल, सिमरा मैं तेरा नाम। स्वासां दी माला सिमरा मैं तेरा नाम, स्वासां दी माला सिमरा मैं तेरा नाम। जामा बंदा हर कृपा राम, के सत्था देना बैठी ताशा ना खेडी, बीबियां नूं भी जाके बीबियां दी विच ना बह के समा गुजारी। मैं उत्थे जावां, उहदे भैण कोल चली जावां, गल्लां करके हौला कर, नाम जप के मन हौला हुंदा है। माड़ा फेर लो उहदे नाम दी, पाठ कर लवो, तुहाडा मन हौला हो जाएगा। गल्लां करके नहीं होना, सत्थां विच बह के ताशा खेड के गप्पा छप्पा मार के भार वधना ही घटना नहीं। नाम जपोगे, संगत विच बैठोगे तो मन हौला होगा। नाम बंदगी का प्रताप हुंदा है। सारा प्रताप मैं तुहानूं दसन लगा सी कि इत्थे जदों असीं आउणा ध्यान के मैं वेखणा भी जसपाल कित्थे आ। उहनां कहणा जी भोग लवा रहा जां इह कीर्तने ने करदे होणा। जोड़ी वाला कहिंदा जी कल्ला ही, कल्ले भी कर लैणा। मैं क्या भी ये ठीक है, मैं भी एवं करता रहा। महापुरखा ने छड़िया सी, फिर कीर्तन जरूर करीदा सी, कल्ले भोग जरूर लवाईदा सी, प्रशादा भी आप बनाए हुई थावां ते छड़िया जिथे लंगर आउंदा नहीं सी। लुधियाणे सी गंगानगर, फिर आप बना के भोग लवाउणा सवेरे शाम।
ते कीर्तन करना गुरु साहब की सेवा करनी, मन ठर जाता है, परिवार ठंडा हो जाता है, जग ठर जाता है नाम जपण, जग नूं शांति मिलती है। गुरु के चरणों के नाल मन जोड़ो, इस करके अठाठ बाबा जी ने बनाया सी, रंग भाग लगते हैं। बाबा जसपाल सिंह जी इतों के सेवादार ने, गुरु साहब के कीर्तन सानू बहुत वो चंगे लगते हैं। उत्थे भी साढ़े को जिहड़े बिहंगम कीर्तन की ड्यूटी भोग लवाउंदियां ड्यूटियां सारियां सेवा करदे आ, जोड़ी की ड्यूटी अपनी करदे आ, असीं साडा मन खुश हुंदा है। जिहड़े बिल्कुल नहीं करदे उन्हां ते फिर असीं कल्प जांदे आ, उन्हां नूं कहिंदे जा तूं किते होर चला जा। इत्थे तां आपां जे रहिणा है ते फिर आपां नाम जपणा है, आई आप नाम जपन लई हैं गुरु घर से घर बार छड़ के। बाबा जी कहते सी ठाठ बेचे किताम सुखमनी का पाठ ना बंद होनू चला का तरीका है कि 10-12 घर च एक एक रौल दे दियो, उन्होंने 2-3 मैंबर होंगे आ भाई जोड़ा मर्जी उस रौल पर आ जाए, रौल वो उन्होंने एक ड्यूटी मिल गई ठाठ की, उनके बंधन कट्टे गए कि उन्होंने 2 घंटे रोज ठाठ च रौल लानी मिल गई। इवें संगियां दियां ड्यूटियां ला दी दियां, जेड़े सारियां सेवा करदे आ, कोई बीबियां थाल सजाउंदियां ने, कोई भोगड़ा प्रशादा तैयार करन दी सेवा करदियां ने, कोई रसोई कोई बाहर अंदर झाड़ू लाउण दी सेवा बीबियां कर जांदियां, पक्कियां ड्यूटियां लगियां होण। महापुरश समाध वाले आ उह छड़दे सेवादारां नूं, कहिंदे बाहरों संगतां दीआं ड्यूटियां लाओ सारिआं दीआं, किसी नूं सेवा ला दिओ, भाई तू कीर्तन च आउणा है रोज सवेरे शाम, उहदे 2 कट्टे जाणे आ। किसी नूं ला दिओ तू भाई सुखमनी दे पाठ च सवेरे आउणा शाम, तेरे बीमारियां दुख कहे नाम दे नाल तां कट्टे जाणगे, हस्पतालां च नहीं कट्टे जाणगे, उत्थे होर पैसे लगणगे, बीमारियां वधणगीआं। पुछो साहब माड़ी तो भैड़ी तो भैड़ी बीमारी जिन्होंने दो जवाब मिले होंगे वो आते आन के उन्होंने कहते दवाइया भी छड़ दो, इतों की दवाई लै लो थोड़ी देसी जड़िया ने त्रिफड़ा लै लिया, जो दवाई बनाई हुई वह लै ली, झाड़ू लाना है सेवा करनी, लंगर चो प्रशादा छकना है। 10-15 दिन से जिन्होंने बाहरों भी जवाब हो उ बाबा जी की सुखमनी साहब की शक्ति नाल ठीक हो जाती है। सर्व रोग औखद नाम ये गल्ला नहीं, ये बिल्कुल सच है कि सारिया बीमारियों का इलाज रब का नाम है। वो बच्चे चले बाहर कहते जी उत्थे फिर किंदे कोल जावांगे, मैं क्या भी तुसी आ लो सुखमनी साहब का गुटखा ते आ माला उन्हां दी झोली च पा दी, उत्थे जाके तुसी अपनी पढ़ाई करनी है, तो जिन्ना काम मिले वो पैसा कमाना है, पढ़ाई का खर्चा कढ़ना है, माँ बाप नूं भी भेजना जिन्ना पैसे ला के भेजे, इस कम जिहड़ी कमाई करो उहदे चो 10वां हिस्सा बाबा जी का कढ़ दिया जी, वो तुसी 10वां हिस्सा बाबा जी नूं देना है, तो पाठ जरूर करना है, आसन ला के रखियो घर विच, सवेरे शाम पाठ करियो, नाले पढ़ाई करो, नाले आपका काम करो, तो दसवंध कढ़ो, तो तुहाडा सहाई रब होवे। जह मात पिता सुत मीत ना पाई, मन उहां तेरे संग सहाई, उथे मना तेरा सहाई जड़ा है, पढ़ दो जिथे ना तेरा मात पिता उथे नाम ने सहायता तेरी करनी, किथे ना तेरे Oh,
कि रब दी वोट लैण दा फायदा की है भी सारी सिटी नाल राजा दुखी है। उन्हां दो भरा सी उह पहलो तां उन्होंने आपदा धर्म रखिया कि असी भरावां वाली जिहड़ी साडी भरावां दा प्यार है उह नहीं असी बच्चिया पिछे लग के नहीं तोड़। दोनों भरावां ने आपस विच मिलना, टाइम नाल सौना, टाइम नाल उठना, सवेरे सैर भी करनी, फिर कार्ज भी करने। फिर उन्होंने मिथ्या से भी जिथे गुरद्वारा जिथे मंदिर मसीत कोई रविदासिए ने बाल्मीकिए ने उन्होंने जेडे धार्मिक स्थान ने उन्होंने सेवा कराई, मरदाना यादगार कई चीज़ा उन्होंने धर्म के काम किए। राजा तां सुखी होएगा जे राज लैके धर्म के कार्ज ज़्यादा करे। मोदी राजा बने हिंदुस्तान का, उनका हिंदू धर्म है। उन्हें आपदे धर्म दियां जिहड़े गुरद्वारे सी वह भी मंदिर सी वह भी बनाए, जिहड़ियां नदियां सी वह भी जिहड़े उन्होंने जिन्हें मंदिर ने पहाड़ां दे विच आप भी जांदा है उन्हां दी सेवा भी करवाउंदा। दूजी तीजी वारी प्रधानमंत्री बन गया क्योंकि आपदे धर्म नूं रखदा है। एवें ये बादल साहब रखदे सी पर अज वाले जिहड़े उन्हां कोल धर्म है नहीं। जे होवे धर्म ते वह भी सुखी हो जाए। कल्ला इनकलाब नहीं चलना, कल्ली खट्टी पग नहीं चलनी, कल्ला भगत सिंह का नाम लेके नहीं काम चलना, धर्म चाहिए पल्ले। उन्होंने पल्ले धर्म सी, उन्होंने नूह भी धर्मी, वह आप भी धर्मी सन, धर्म पालन करते। उन्होंने घरों जी बीबी सी वह बड़े सरदारा की लड़की सी, वह उन्होंने गुरु साहब के वर सी चक्का वाले, उन्होंने वर गुरु साहब के मिले हुए थे। पुच्छो साहब वो परिवार मनता सी, 40 साल वो इन्हों की जी सस पुच्छो रोज़ प्रशादा लियादी रही, रोज़ बाबा जी के दर्शन पाठ कराने। ये राजे नू चाहिदा कि महापुरखों की संगत करे, धर्म के कार्ज करे, आपसा भाईचारा ठीक रखे। ये तुसी सिख्या ले लो कि भरावां नू भरावां नाल प्यार पाउणा चाहिदा, बच्चिया मगर लग के विगाड़ नहीं पाउणा चाहिदा, घर वालियां मगर लग के लड़ाइया नहीं पाउणियां। भरा अपना कलजुग ने कहा सी मैं किसी के भरा नू भरा नहीं रहन दांगा, प्यो पुत नू प्यो पुत नहीं रहन दियांगा, नूह सस नूह सस का धर्म नहीं रहन दियांगा, धी माँ का धर्म नहीं, किसी का धर्म मैं छड़ना ही नहीं। उन्हें कहा मैं धर्म लोगों का खत्म कर देना है। इस करके अपना धर्म भी रखो, परिवार का गुरु घर भी जाओ, अमृत भी छको, नाम भी जपो सवेरे शाम, बच्चे वधिया कम्मां ते लगणगे, तरक्कियां करनगे, माया सुख देवेगी, नहीं तो माया जिहड़ी ओह दुख देंदी है। गुरु सहाई हो जाण फिर गुरु साहब लाज पैज रख दे। एक कोई गुरमुख प्यारा वह जुड़ गया साडे नाल, संगत करन लग पिया, काम कार उहदा चलदा सी, थोड़ी बहुत ही आमदन होंदी सी। उन्हें दसवंध कढ़ना पूरा शुरू करता, जिन्ना वो तो वह दसवंध कढ़ी जाना उनका काम एक दुकान तो दो दुकाना बन गई। गुरु ने मेहर की, दो दुकाना तो उन्होंने काम बहुत वध गया, बाहरों चाइना तो माल मंगाउण लग पे, कंटेनर भर भर के उन्होंने वड्डियां वड्डियां दुकाना खरीद लिया। फिर उन्होंने घर जिहड़ा सी वह बेच के वड्डा घर लै लिया, महल वर्गा जिंदे च हाल बने आ, सचखंड बने आ। महीने च एक बारी उत्थे कीर्तन असी जरूर करते हैं, तो समान बाहरों आने लग पिया, कंटेनर आते सी। फिर इन्हां सुभाव बन जाता है भी जिन्ना माल आप कढ़ लीए सरकार की निगाह तो बगैर
टैक्स तो बगैर उन्ने चार पैसे वाद बन जाएंगे। तो उन्होंने घर असी गए 24 तरीक का कीर्तन का प्रोग्राम से, जो घर कीर्तन किया सारी रात लैन सवाई। सवेरे जो असी निकले तो 3 गड्डियां सी, किसी का टायर पेंचर हो गया, किसी का कुछ हो गया, 3 गड्डियां ही खड़ गई। तो बंदे भी साढ़े ढिले मठे हो गए। मैं उन्हें फोन किया, भाई तेरे ते करड़ाई हो गई है, तेरा भार साढ़े ते पिया है, तो साढ़े 3 गड्डियां तेल पवाया सी तेरे कोल, रोटी पानी तुहाडा खादा सी, सेहत भी साड़ी खराब हो गई, गड्डियां भी खराब हो गई ने, तो सावधान हो जा, तेरी कोई बंदगी विच कमी है जा माया की कमी है। तो अजकल कहिंदे अजकल आपसी गाफल फाई पैर, जो पहलो सुनेहे मिलने शुरू हो जाना भी आ विगड़ गया, वह विगड़ गया, वह हो गया, चकन्ने हो जाओ तुहाडे ते कोई वड्डा भार पैण वाला, सुपने भी माड़े आ जाणगे, उदों डर भी लगन लग जाणगे। जदों कोई दिन माड़े आउंदे होए, 24 नूं असीं किहा, 29 नूं पै गई सारी जिहड़ी पुलिस पुलुस हुंदी है, जिहड़ी इहो जिहे टैक्स बिना लगे तो माल फड़दी है, फिर उदों रोवे भी सानू पै गए, साढ़े सारे दफ्तर उन्होंने फरोड़ ले, कागज वेख ले, साड़ी इज्जत पत रखो, फोन करें। मैं कोई नहीं, असी पाठ संपण पाठ रखाता है, गुरु साहब कृपा करेंगे, रखा असी उदों ही दिते। जो 24 तरीक तो गड़बड़ दिसी ना, असी क्या भाई तू हुण संपण पाठ रखा रहे, उन्हें कहा जी रख दियो, संपण पाठ रख ले सारे, पर 29 तरीक नूं पै गया बोझ, सारे घेरे पै गए, उन्होंने लै जाना सी चक के, पर उन्होंने पुछदिछ की 2-3 दिन 100 कंटेनर उन्होंने नजायज पिया होया सी बंदरगाह दे, वह फड़िया जाना सी, वो बाबा जी ने मेहर की, उन्होंने 50 पासे कर ले, 50 फड़े गए, तो 50 दे विच एक एक कंटेनर के उत्ते 2-2, 3-3 करोड़ का जुर्माना पैना सी। जुर्माने से सारिया जड़ियां टैक्स वाले होंगे सारे पुलिस उन्होंने घेरा पा ले, बहुत दुखी होण, रोण भजे फिर नहीं फड़े जाव। मैं कहने मां संपण पाठ रखाओ करे, कहिंदे जिथे घरों चक के लै जाणगे, मैं क्या शहीदां का पैर है गुरु साहब कृपा, फिर मां संपण पाठ करे रखाया। बहुत कोई चलिया, बहुत चारे पासे असी क्या भी होर दान कर दा, होर इन्ने हजारा इन्ने लखां दान कर दे, भी ये माया दे चार हिस्से होंदे आ, जिहड़ी माया तुसी कमाउंदे जे इहदे विच इक हिस्सा हैगा है धर्म दा, जे तां तुसी धर्म वाला हिस्सा माया घर बहुत ही आई ते कढ़ता है, गुरु दा धर्म दा हिस्सा पासे कढ़ के ते धर्म दे लिखे लाता है, फिर तां ठीक है। जे उह तुसी नहीं लाया, कोई जमीन मिली है, कोई कारोबार मिलिया, कोई वादा, कोई बहुत माया आने लग पी, कहिंदे जे तुसी उह धर्म का हिस्सा नहीं दिता तो तुहानू राजे ने टैक्स ला देना, उत्थे राजा पै जाएगा, टैक्स लग जाएंगे। तीसरा कहिंदे हिस्सेदारी चोर, कोई ना कोई तुहाडे पैसे नू वर्ग ला के तुहानू भरमा के भड़का के तुहानू वध लाश दे के तुहाडे पैसे लुट के लै जाएगा, दब के लै जाएगा। राजा पै जाएगा, चोर पै जाएगा, तीसरे आ डाक्टर डकूटर वकील जड़े होर ने सारे, ये सारे कहिंदे ने बाबे के बाबर के दो आप करे परमेश्वर सो, एक दा बनाए ने बाबे, एक बनाए बाबर के पुलिस वाले, कहिंदे राजे बनाए जड़े, एक दा बाबे के गुरु गोबिंद सिंह दा बचने, बाबे के बाबर के दो आप करे परमेश्वर सो, जो बाबे के दाम ना दे है, जेड़ा गुरु दा बनदा दसवंध नहीं ना देंदे, दिन ते गए बाबर के लए है, उन्हों फिर बाबर के पुलिस वाले राजा पै जाएगा, लड़ाई हो जाएगी, जेल च जाएगा, वो पैसे फिर उन्दा धूआं कढ़नगे, तिन के गए बाबर, बाबर के पैण वाले। मैं कहा भाई तेनू माया की कमाई बहुत हुई है, दसवंध तेरा थोड़ा लग गया है,
हुण बचदा हुण सरकार ने लेके जाना ते उहनूं पैणा तां कई करोड़ा सी पंजाब कंटेनरां दा उहनूं 100-200 करोड़ रुपया पै जाना सी पर गुरु साहब ने मेहर की आप ही उन्होंने मैसेज आ गया कि तुसी पहले उन्होंने कहा 20 करोड़ फिर उन्होंने कहा भी पता नहीं किन्ना घट करके कहता भी तुसी इन्ना फिर उन्होंने कहा भी इस तरह सारे देखांगे पर गुरु साहब ने उन्होंने बड़िया मुश्किलों के विचों बचा लिया सारे लोगों का समान सी कंटेनर लोगों ने मंगाए से उन्होंने को वो कहते साढ़े दियो सारे गल पैन लग पे आए तो यह गुरु ही पत रखे अज सभा कहते द्रौपदी घेरी गई है ना हूँ तो ना पत रखते उनके पति पांच पति से ना राजे महाराजे द्रोणाचारी वर्गे गुरु रख सकते हैं उत्थे तो फिर कृष्ण ही कम आएगा उत्थे पत परमात्मा ही रखेगा जिस पत रखे पार ब्रह्म नानक मेट ना सके जिंदी पत्तो रखेगा रहेगी जिंदी नहीं रखेगा उनकी बेपत्ती हो जाएगी ते जरूर पाठ करो सिमरन करो दसवंध कढ़ो दसवंध नहीं कढ़ोगे तो तुहानू कोई ना कोई होण वाला है बीमारी लग जाएगी झगड़ा लग जाएगा धोखा हो जाएगा टैक्स लग जाएगा या बीमारी ते जाएगा या पै जाएंगे किसो किसी झगड़े पै जाएंगे या कोई धोखा करके ले जाएगा या सरकार तुहाडे ते टैक्स ला देगी दसवंध गुरु का दे दियो बाबे के बाबर के दो गुरुद्वारे च लाओ अपने हथी सेवा कराओ आणगे जिथे महापुरशां दी सेवा चलदी है नाम जपण वालियां दियां लोभियां लालचियां नूं दसवंध ना दिओ दसवंध अकल नाल दान करो भी जिते साडा सही लग जाए उन्हां तों बहुत दान करवाया फिर फसे भी होए सी दान करी भी गए ते गुरु साहब ने जिहड़ा उधर 200-300 करोड़ रुपया जाना सी ना उधर नहीं गया गुरु घर वाले पासे चला गया हजूर साहब अमृतसर सेवा चलदियां सी हजूर साहब चलदियां सी नानक साहब जिथे उन्होंने सी किया उह सेवा करी गए दूजे पासे उह बच गए दुख दे नहीं सरकार पैसा ले जे टैक्स ला के तुहाडे कोल ते तुहानूं तकलीफ दुख बहुत होएगा जे तुसीं गुरु वास्ते कढ के रख दिओ तुहानूं खुशी बड़ी होएगी कि साडा बाबा जी दे चरणां च गुरु साहब दे लिखे लग गया दसवंध गुरु का जरूर कढो ते समय दा दसवंध भी जरूर कढो ओ है महापुरश कहिंदे सी जां तां दो पाठ सुखमनी दे घर जां फिर 10 पाठ जपजी साहिब दे घर जां 6 माला मूल मंत्र पहली पौड़ी दियां घर जां 80 माला वाहिगुरू वाहिगुरू दियां घर ते तेरा समय दा दसवंध निकल जाएगा तू सुख पाएगा टाइम का दसवंध कढ़ेगा तो तेनू 24 घंटे का सुख मिलेगा तो जे माया का दसवंध कढ़ेगा तो माया के सारे सुख ही मिलेंगे खुशी मिलेगी घर बनाओगे कोठी बनाओगे गड्डी लेके आओगे व्याहां शादियां से पैसा ला के तुहानू खुशी मिलेगी गुरु घर दान करके ते नहीं तो माया नाल भी दुख मिलणगे कलेश पैणगे लड़ाइया झगड़े होणगे सुख नहीं मिल सकता माया का सुख माया का दसवंध कढ़िया ते संसार का सुख समय का दसवंध कढ़िया दोनों सुख सदा लई बन जांदे आ जे लोड़े सदा सुख पाही साधु संगत गुरे बताई फिर साधुआं दी संगत कर हुण आपां समाप्ती करांगे कल दे भी दवाने जिवें गुरु साहब करनगे उत्थे खुई साहब चल रहे ने बाबा आनंद सिंह जी महाराज दे ते इत्थों दे भाई जसपाल सिंह जी सेवा संभालदे आ फिर नाल संगत इत्थों दी उत्थे प्रेम नाल बेनती करके आए सी क्योंकि शुरू तो आपां ही बाबा जी ने भेजिया सी फिर गुरद्वारा स्कूल सारा कुछ बनिया अज तो
25 30 साल पहले दास नू ते बाबा गुरमेल सिंह नू बाबा जी ने भेजिया सी वी जाओ भाई कट्टे वाली दुकान लाउणे उत्थे ही रहना जी ते बाबा कुंदन सिंह दी मेहर होई तुहाडे ते सारे इलाके ते ये उन्हां दीआं मेहरां होईआं जिहड़े इत्थे चरण पा के गए ते अस्थान बना के स्कूल बना के ये फिर प्रभाव पएगा सारिआं ते महापुरशां दी मेहर हुंदी किरपा जिहड़ी मिलदी है ते तगड़े होके सेवा करो नाम जपो बाणी पढ़ो गुरु वाले बन जाओ नशियां ते विकारां तो आम सारिया चीज़ां तो तमाम नशियां तो बाजो पैड़ियां तो गुरु दे नाल जुड़ो दसवंध कढ़ो गुरु दा महापुरशां दी संगत करो नाम जपो ते जरूर महाराज चंगे दिन लै आउणगे साडे माड़े नहीं आउणगे एक थां ते सारे पैसियां वाले सी उन्हां दी चाची मामी ताई जिन्हें रिश्तेदार अही जानते सी उन्हां नूं सारे रिश्तेदार उन्हां दे पैसियां वाले सी बहुत पैसा सी उन्हां कोल जमीन बहुत सी पर दान नहीं करते सी ते उन्हां दे घर दे मैंबर कैंसर नाल ही मौतां होईआं उन्हां घरां च मैं कहा भी भाई अजे भी तुसीं समझ जाओ जिहड़े बचे होए जे ते तुसीं दान पुन करना शुरू कर दिओ जिन्नी माया जमीन खुली होवे कार कोठी होवे बंदा फिर मस्ती मारदा नहीं करदा पर कैंसर वर्गियां बीमारियां होर भैड़ियां बीमारियां उन्हां घरे च पैंदियां बजुर्गां नूं ते ओह दुखी बड़े होंदे बच्चे भी दुखी होंदे अगे नूहां पुत्तां च भी कलेश बीमारियां आ जांदे पर नाम जप के दसवंध कढ के नहीं आउणगे दुख नहीं लाउणगे गुरु साहब कहिंदे असीं कहिंदे आ भाई जे तू इशनान करके सिमरेगा रब दा नाम जपेगा तू मन करके भी सुखी है तन करके भी सुखी नहीं उठ के नाम जपदा तो तू मन भी दुखी होएगा तो तन भी दुखी बाबा जी ने तुहानू ये तीर्थ बना के दिता है संत जसपाल सिंह जी बड़ी गुरु साहब की मेहर नाल सेवा अपनी निभा रहे ने नाल सुखमनी दियां रौला लवो इत्थे भोग लुआउण दी सेवा लै लो तैयार भोग दा प्रसाद बना के लियाउण दी कोई सेवा लै लो कोई सेवा लै लो सारे घरां च सेवा एक एक तुहाडी चोली जी पैणी है ते तुहाडा घर सफला हो जाणा घर परिवार सफला हो जाएगा सारे सेवा करो इत्थे ड्यूटियां दिओ पहरा दिओ आण के महापुरखां ने पुछो वाले बाबा खेम सिंह जी ने पूरे पिंड नूं बन लिया 30 40 50 बंदियां दी ड्यूटी लाती भी तुसीं दुध दी डाली करके लियाउणी है इन पत्ती जो इन्हां बंदियां ने इन्हां ने 100 बार इन्हां मंगलवार 50 बंदे उन्हां ने भी जोड़ते हफ्ते बाद सेवा डाली करके 50 60 बंदे बाबा खेम सिंह ने कहा तुसीं रात पहरा देना भाई गेट ते पांच बंदे दूजे गेट ते लंगर कोल गुरु साहब दे कोल 10-15 आदमी आउंदे ने रोज़ हफ्ते बाद उन्हां दा पहरा है उत्थे पुछो वो पहरा देंदे आ कर तर के आना उन्हां नूं पहरे दी ड्यूटी हफ्ते बाद मिल गई किसे नूं डाली दी मिल गई किसे नूं कहा भाई तू सुखमणी च आउणा रोज़ वो सुखमणी च रोज़ ही आउंदे आ जिहड़े अमृत वेले किसे ने कहा तुसीं दिन दे समय आ जाया करो पूरे पिंड नूं महापुरशां ने सेवा वंडतीआं ड्यूटियां बाबा खेम सिंह जी ने पुछो डेरे च रौनक लग गई ते उन्हां दे घर सारे तर गए कहिंदे सी महाराज भी असीं बड़े गरीब हां जमीन साडी माड़ी ऐ रेतली पाणी साडे कौड़े आ महापुर कहिंदे तुहानूं आ डेरा रूमी वाला मिलिआ ऐ पाणी तुहाडे मिठे हो जाणगे जमीन तुहाडे करोड़ां दे हिसाब नाल जाएगी ये नहीं कि जमीन तुहाडी हजारां दे हिसाब नाल विकेगी ये करोड़ां दे मुल पैणगे कहिंदे ये पुच्छो नूं असीं सोने दी पुच्छो बना देंगे सोने दी उत्थे हुण 14-14 करोड़ दा किला विकिआ जिहड़ा किला कहिंदे सी वी आ सड़क वाला किला दो तू लै ला ते मैनूं पिंड च एक किला दे दे सड़क वाले कहिंदे सी आ दो किले लै लो ते पिंड च दे दिओ ना कोई पट्ठे हुंदे सी जाड़ा हुंदा सी ते अज वह करोड़ों के हिसाब न जमीन पई विकदी है छौनी बन गई और सारे पिंडां नूं बहुत पैसा मिलिया
उन्होंने बाहर जाके पिंड बन ले जमीना लै लिया। महापुरशां ने कहा तुम सारे ही तर जाओगे, संगत करो, सेवा करो, आपदे पिंड चो दुध लियाओ, प्रशादा लियाओ, सोमवार मंगलवार पिंडा की भी ड्यूटियां ला दी। बाबा इन्हू किसी ने कहा रिद्धि सिद्धि की होंगी, कहते आह ही रिद्धियां सिद्धियां ने, घर में चीज रिद्धि तो सिर से रख के गुरु घर ले आती सिद्धि, तुहाड़ियां सिद्धियां पै जानियां। इस तरह इतने भाई साहब दियां पहरे दियां ड्यूटियां लो, सुखमणी दियां लो, छड़े होना आपदे तो बाद पुत्रां नूं कहा जी भी तुसीं करनी है। गुरु नानक दे घर की सेवा ड्यूटी मिल जानी, पैर रखण नूं थां मिल जाणा, समझो तुसीं तर गए। बसां च पहलों जाईदा सी, बड़ी भीड़ आउंदी सी, कहिंदे बस अड़ के पैर रख्या जाए तो आपां निकल जाँगे। पैर रखण नूं जगह मिल जाती सी रेलां च, बसां च अगे बढ़ जाइदा सी, अगे बढ़ के उन्हूं कहिंदे थोड़ी जी मैनूं बहण नूं थां दे दे, बह जी रही रेलां रूणां दे विच। फिर उन्हूं कहिंदे भाई मैं थोड़ा जिहा उत्ते लम्मा पैणा, तूं भी पैला वारी वारी लम्मे भी पै जाणा। इवें पैर रखण नूं जगह मिल जाए तो सौण नूं भी बन जाती। थोड़ी जी गुरु घर पैर रखो, सेवा दा तुहाडी गुरु घर दीआं सेवावां चलदियां रहण। ये नहीं कि महीने मस्या के साल बाद ही आवो। बहुत बहुत वधाइया तुहानू इस समागम दीआं। सब तो वध वधाइया कि गुरु रामदास जी का अवतार पुरब तुहाडी झोली च पिया है अज। धन गुरु रामदास जी का बहुत जस है, बड़ी दुनिया मनदी है गुरु रामदास के दरबार नू। अज उन्हां दा गुरु रामदास का अवतार पुरब है, गुरपुरबे तो सारिया संगतां की झोली दे विच ये रैन सवाई पै गई। हुण जाके घरे इशनान भी करो, पाठ भी करो, फिर भावें सौ जो। गुरु रामदास का गुरपुरब एक अमृत वेला सच्चा होंदा है। उन्दे कहिंदे अमृत वेले उठ के जरूर नाम जप, इशनान जरूर कर, ते फिर तेरा अमृत वेला ठीक हो जाएगा। घरे जाके इशनान करो, अभी तो इतों पाठ करा के भेजते हूँ, दो तो तीन समा ला के कहता भाई नहा के आओ, इशनान करके नहीं किया तो इतने बढ़ जाओ बाथरूम, आज इशनान कर लो, फिर तुम सुखमणी का पाठ करके जाना। इस तरीके रहन सबाई जी, भावें थोड़ी संगत होवे बहुती होवे, फिर सारी संगत नूं मर्यादा मिल जाती। समाप्ति हर सलाव तंगुण हर जस गायो संत जना मिल, हर जस गायो संत जना मिल, गायो संत जना मिल, हर जस गायो संत जना मिल। रात दोए दाई दाया खेले सगल जगत, चंगे आईया बने आईया वाचे धर्म हदू, करमी आपो अपनी के नेड़े के दूर, जमी नाम ते जो संतो हर ब्रह्म ज्ञानी
ਸਮਣ ਬਸਮ ਪਏ ਬਸਮ ਦਾਦਾ ਪਾਰਮ ਗਦ ਪਾਵੈ ਹਰ ਸਿਮਰ ਪਰੰਦੀ ਗਾਣ ਮਿਣ ਦੇਖੋ ਸਗਲ ਵਿਚਾਰ ਨਾਮ ਬਣਾ ਕੋ ਸਕੈ ਨਾਰ ਸਗਲ ਪਾਵ ਨਚਾਦੈ ਸੰਗ ਪਾਵ ਜਲ ਤਰੀਐ ਪ੍ਰਭ ਕਾ ਰੰਗ ਦੇਹੀ ਧੋਏ ਨਾ ਉਤਰੈ ਮੈਲ ਵਿਆਪੈ ਦਾਦਾ ਫੈਲ ਹਰ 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 ਔਖਦ ਜੂਜਨ ਖਾਈ ਤਾਤਾ ਕਾ ਰੋਗ ਸਗਲ ਮਿਟ ਜਾਈ ਕਰ ਕਰ ਕਿਰਪਾ ਪਾਰ ਬ੍ਰਹਮ ਦਿਆਲ ਮਨ ਮਨ ਤੇ ਕਬਹੂ ਨ ਸਿਮਰ ਗੁਪਾਲ ਤੇਰੇ ਦਾਸ ਕੀ ਹੋਵਾਂ ਪ੍ਰਭ ਸਰਦਾਰ।